रेल की पटरी के किनारे एक कबूतर ने प्यार से अपना घोंसला बनाया। दिन बीते और उस घोंसले में अंडों से चूजे निकले, सभी सफेद। बस एक था पीला। वो पीला चूजा थोड़ा अलग था, थोड़ा डरपोक, थोड़ा घबराया। रेल की पटरी पर रहना वैसे भी खतरनाक था। हर थोड़ी देर में ट्रेन धड़धड़ा कर गुजरती थी। फिर एक दिन माँ कबूतर दाना लेने गई, तभी दूर से ट्रेन की सीटी सुनाई दी। सारे सफेद चूजे घोंसले में दुबक गए, लेकिन पीला चूजा डर के मारे घोंसले से कूदकर भागने लगा और तभी ट्रेन गुजर गई। जब माँ कबूतर लौटी तो बच्चों ने सारी बात बताई। माँ भागी, चीखी, ढूंढा, हर तरफ देखा, पर पीले चूजे का कहीं कोई नामो निशान नहीं था। माँ कबूतर रोने लगी, आसमान भी जैसे उदास हो गया। लेकिन फिर किसी ने लाइक, सब्सक्राइब नहीं किया।